वीडियो को दादाजी लास्ट तक रेलवे देखते हैं स्टेशन से दोस्तों, क्या कबाड़ होता है उठाया इसमें। करते थे। धीरे धीरे दादाजी के ओहो, पास दादाजी ढेर के सारा पास तो कबाड़ बहुत जमा सारा हो गया। कबाड़ इकट्ठा हो दादाजी ने गया। उन्हीं कबाड़ों से एक इससे रिमोट कुछ बना कंट्रोल रहे हैं। ट्रैक्टर बनाया, जिस पर वह ओहो, कबाड़ ट्रैक्टर लौट बना करके दिया इधर इससे उधर ले यार। जाया करते। एक रात दादाजी ने चुपके से अच्छा, देखा ये कि कुछ ट्रेन गुंडे पर रेलवे पटरी ट्रैक पे पर कुछ लैंड बिछा माइंस रहे हैं लगा कोई रहे हैं। लोग। दादाजी तुरंत अपने ये ट्रैक्टर रिमोट को लैंड कंट्रोल माइंस के ट्रैक्टर पास को ले भेज गए दिया है। और ब्लास्ट हो वो जाता है। ब्लास्ट अगले हो गया दिन इसमें ट्रेन आ तो। रही होती है। अब दादाजी ट्रेन लाल रुकवा रहे झंडा हैं, इनको हिलाकर बचा ट्रेन को लिया रोक देता दादाजी है। ने। ट्रेन ड्राइवर दादाजी बाहर के आता है। लिए एक दादाजी लाइक तो पूरी बनता बात है बताते दोस्तों। हैं। रेलवे स्टेशन के अफसर